बाहर जाके करो। ओ आप करते तो बाहर चले जाते हैं क्या? हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? होप करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो गाइस फाइनली मैं एक नया प्रैंक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ। और ये प्रैंक वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा बदबूदार होने वाला है, क्योंकि मैं करने जा रही हूँ फाट प्रैंक। सो गाइज इस प्रैंक वीडियो में आप लोग बहुत इंजॉय करने वाले हैं, बहुत इंटरटेनिंग होने वाला है। तो वीडियो में बने रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। सो गाइज सीन कुछ ऐसा है कि अभी मैं और बाबू ताशु सभी बाजार गए हुए थे और वहाँ से गुपचुप खा कर आए। उसके बाद मेरा पेट में दर्द होने लग गया था। तो मैंने मतलब दवा भी खाया है एक। तो बाबू को भी बोल रही थी बहुत देर से पेट दर्द दे रहा है, लेकिन अभी थोड़ा आराम हो गया है। लेकिन मैंने बाबू को नहीं बताया, बाबू रूम में ही है। तो मैं जल्दी से कैमरा सेट कर देती हूँ। और बाबू और ताशु दोनों लिटरली मोबाइल में ही घुसे हुए हैं। तो मैं सेट कर देती हूँ और बाबू के साथ करने जा रही हूँ प्रैंक। तो वीडियो में बने रहिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो चलते हैं प्रैंक करने के लिए। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बाबू मेरा पेट बहुत दर्द दे रहा बाबू। बहुत पेट में दर्द हो रहा है। दवा खा लो ना, पेंडम भी खा लो। अभी तो दवा खाए, हम सो रहे, ठीक है? मैं सो रही हूँ, आप लोग ताशु को देखिएगा कुछ खाएगा तो। पेंडम भी खाया? हाँ बहुत पेट में दर्द हो रहा। इसको फोड़ो। राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। क्या हो? तुम किए बेटा? तुम पोपो किए? आप बहुत गैस हो रहा, बोले तो पेट में। उफ, बाहर जाके करो। ओ आप करते तो बाहर चले जाते हैं क्या? तबीयत खराब होगा तो बाहर चले जाएंगे? मैं है करा ना। तो नाक बंद कर लीजिए। तुमको भी महका बेटा? तुमको भी महका? नहीं महका? तबीयत ठीक नहीं लग रहा है यार। लगता है तो बाहर थोड़ा सा चल जाओ। आप ही चल जाइए। इतना रूम पैक है यहाँ पे। बाबू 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 क्या उठो उठो ना। क्या बोल रहे ठीक नहीं लग रहा तो? अजीब कर रहे लेकिन आप। ठीक नहीं लग रहा तो बाबू इसका कोई इलाज करोगे? बहुत ज्यादा स्मेल कर रहा है। स्मेल कर रहा है? हाँ मतलब कुछ भी है, मेरा स्मेल नहीं करता, आपका करता हो। गजब बेइज्जती है। बोले थे इसीलिए गुपचुप नहीं खाएंगे, आप जबरदस्ती खिलाते।
हम लोग गेम खेल रहे हैं, आप पुपू कर रहे हो। हद है बाबू, इंसान गैस भी फ्री माइंड होकर नहीं कर सकता है, हर चीज में रिस्ट्रिक्शन। मम्मा पुपू कर रही है ना बेटा। बाबू अजीब करे, कंबल भी खींच ले रहे एकदम, दूसरा कंबल ले लीजिए, ज्यादा बदबू दे रहा है तो दे दीजिए। आप लोग रहो, हम चले। ठीक है, आपका भी तबीयत खराब होगा ना तो ऐसे ही करेंगे, ठीक है, कर लीजिए। जब इंसान का पेट दर्द दे रहा है, पूछना चाहिए कि हाँ कुछ करना है उपाय, तो भाग रहे, बोल रहे कि पेट में गैस हो गया, वो ठीक नहीं लग रहा, पेट में दर्द हो रहा है। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। पूरा महक रहा है। अब बेटा परफ्यूम मार दिया, हम लोग बैठे। क्या हुआ? मोबाइल में तो आपको क्या लगा कि सच में इतना फाट करते हैं? खुद से दिमाग होना चाहिए। स्मेल कैसे कर रहे थे? स्मेल की तरह देखिए, सुनिए सुनिए सुनिए। अरे बोलते स्मेल कर रहा है, बिना मतलब फाट हुआ नहीं कि बदबू दे रहा है, बोले बदनाम करना कि हाँ बदबू दे रहा है, बदबू दे रहा है। बदबू दे रहा था ना बेटा? नहीं जो ताशु पूछिए, नहीं बदबू दे रहा था, ताशु खुद बोल रहा था बदबू नहीं दे रहा, नहीं दे रहा है। अब तो ऐसा करते कि सबको मतलब मैं प्रैंक कर रही थी बुद्धू राम, मैं प्रैंक कर रही थी। देखिए उधर है कैमरा, ताकि मैं प्रैंक कर रही थी बेटू। तो कैसा लगा मेरा प्रैंक, वो भी बदबूदार प्रैंक। सच में मेरे पेट में दर्द हो रहा था, तो मैंने अपने दर्द का फायदा उठा लिया। और आप पेंटॉप डी भी खाए अभी? हाँ तो पेंटॉप डी खाए, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि इतना सारा फाट एक साथ होगा। सो गाइस, आई होप आप लोगों को मेरा प्रैंक वीडियो अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं एक नए और अच्छे प्रैंक वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।